हेलो गाइस, हेलो हेलो। तो कैसे हो आप? अब हम यहाँ से ट्रैफिक में से निकलेंगे भाई साहब। ये देखो जी 900 जेट वैसे हमारी प्यारी सी बिग 250 जो जी 900 लाउडली लाउडली साउंड करके जा रही है भाई साहब। क्या रफ्तार की गाड़ी! अरे यार, कोई सिग्नल ऊपर साला इसकी माँ का। मजे पे मजे लेते जा रहे हैं भाई। एक वहाँ से बंदा निकला है, यहाँ से बंदा निकल रहा है, साले कहाँ कहाँ से बंदे निकल रहे हैं पता ही नहीं चल रहा है भाई साहब। ये हमारे पुलिस अंकल बैठे हैं इधर, ये पुलिस वाले ट्रैफिक को फॉलो करते जा रहे हैं भाई साहब। ओ भाई साहब, ये हमारे में क्या हो रहा है भाई साहब? चेक करो चेक करो। ये चच्चा जान को तो क्या हो गया, बीच में अटकते जा रहे हैं भाई साहब। ये चच्चा जान को क्या है, बीच में आते आते जा रहे हैं। साइड में चलो। चाहे मुश्किल हो चाहे कोई जाको रखे साया, मार सके ना को भाई साहब। लाउडली लाउडली। जरा जरा बाबा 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 बाबा। साला ट्रैफिक बहुत है ना अहमदाबाद में, इसकी कोई बात ही नहीं कर सकता। हर दो दो सेकंड में ट्रैफिक आ जाता है भाई। ओ भाई साहब, जोरदार की लगी बट अब है। चेक करो, हमारे राइडर भाई लोग निकल चुके हैं। चेक करो भाई साहब, चेक करो चेक करो। अभी तो और मजा आने वाला है गाइस। पता नहीं कौन सी गली में घुस चुके हैं, बट पता ही नहीं चल रहा है भाई। इधर तो ट्रैफिक ऊपर से ट्रैफिक होता रह जा रहा है। इधर क्या बवाल हो चुकी है क्या? सब भाजपा के कार्यकर्ता आ चुके हैं।
भाई यार ये गाड़ी वाला क्या कर रहा है, कब से निकलने की कोशिश भी नहीं कर रहा है, हम लोग को भी निकलने भी नहीं दे रहा है। साला गाड़ी वाला है क्या, क्या है भाई। जब हमारे राइडर लोग बिगड़ते हैं तब किसी की नहीं सुनते भाई। हाँ आउट छे।